मित्रों, पिछली कड़ी में हमने उन दोहों की चर्चा की थी जिनमें झाला मानसिंह के वीरत्व एवं अमर बलिदान की प्रशंसा की गई थी। इस कड़ी में हम महाराणा प्रताप की प्रशंसा में लिखे एक अमर काव्य की चर्चा करेंगे। उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले में ईस्वी 1910 में जन्मे श्याम नारायण पांडेय ने 17 सर्गों में हल्दी घाटी नामक काव्य की रचना की, जिसे राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति प्राप्त हुई। उन्होंने अपनी इस कविता में हल्दी घाटी के युद्ध का ऐसा अद्भुत वर्णन किया है जिसे सुनकर रगों का खून उबाल लेने लगता है। प्रस्तुत है उस काव्य के 11वें सर्ग के कुछ अंश। कल कल कर उठी मुगल सेना, किलकार उठी ललकार उठी, असम्यान विवर से निकल तुरत, अहिनागन सी फुफकार उठी। फर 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 फहर उठा अकबर का अभिमानी निशान, बढ़ चला कटक लेकर अपार, मदमस्त द्विरद पर मस्तमान। कोलाहल पर कोलाहल सुन, शस्त्रों की सुन झंकार प्रबल, मेवाड़ केसरी गरज उठा, सुनकर अरि की ललकार प्रबल। हर एक लिंग को माथ नवा, लोहा लेने चल पड़ा वीर, चेतक का चंचल वेग देख, था महा महा लज्जित समीर। लड़ लड़कर अखिल महीतल को, शोणित से भर देने वाली, तलवार वीर की तड़प उठी, अरिकंठ कतर देने वाली। राणा का ओज भरा आनंद, सूरज समान चमक उठा, बन महाकाल का महाकाल, भीषण भाला दमदमा उठा। भेरी प्रताप की बजी तुरत, बज चले दमा में धमर धमर, धम धम रण के बाजे बाजे, बज चले नगारे घमर घमर। कुछ घोड़े पर कुछ हाथी पर, कुछ योद्धा पैदल ही आए, कुछ ले बरछे कुछ ले भाले, कुछ शर से तरकस भर लाए। रण यात्रा करते ही बोले, राणा की जय राणा की जय, मेवाड़ सिपाही बोल उठे, शतबार महाराणा की जय। हल्दी घाटी के रण की जय, राणा प्रताप के प्रण की जय, जय जय भारत माता की जय, मेवाड़ देश कण कण की जय। हर एक लिंग बोला हर हर अंबर अनंत, हिल गया अचल भर गया तुरत, हर हर निनाद से दिग दिगंत। घनघोर घटा के बीच चमक, तड़तड़ नभ पर तड़िता तड़की, झनझन रस की झनकार इधर, कायर दल की छाती धड़की। अब देर न थी वैरी वन में, दावानल के सम छूट पड़े, इस तरह वीर झपटे उन पर, मानो हरि मृग टूट पड़े। मरने कटने की बान रही, पुश्तैनी इससे आहन की, प्राणों की रंचक चाहन की, तोपों की भी परवाह न की। रणमत्त लगे बढ़ने आगे, सिर काट काट कर वालों से, संगर की मही लगी पटने, क्षण क्षण अरिकंठ कपालों से। हाथी सवार हाथी पर थे, बाजी सवार बाजी पर थे, पर उनके शोणितमय मस्तक, अवनी पर मृत राजी पर थे। कर की असिने आगे बढ़कर, संगर मतंग सिर काट दिया, बाजी वक्ष स्थल गोभ गोभ, बरछी ने भूतल पाट दिया। गज गिरा मरा पिलवान गिरा, है कट कर गिरा निशान गिरा, कोई लड़ता उत्तान गिरा, कोई लड़कर बलवान गिरा। झटके से शूल गिरा भू पर, बोला भट मेरा शूल कहाँ, शोणित का नाला बह निकला, अवनी अंबर पर धूल कहाँ। आंखों में भाला भोंक दिया, लिपटे अंधे जन अंधों से, सिर कट कर भू पर लोट लोट, लड़ गए कबंध कबंधों से। अरे किंतु गुस्सा झट उसे दबा, अपने सीने के पार किया, इस तरह निकट बैरी उर को, कर कर कटार से फार दिया। कोई खरतर करवाल उठा, सेना पर बरस आग गया, गिर गया शीश कट कर भू पर, घोड़ा धड़ लेकर भाग गया। कोई करता था रक्त वमन, छिद गया किसी मानव का तन, कट गया किसी का एक बाहु, कोई था सायक विद्ध नयन। गिर पड़ा पीन गज फटी धरा, खर रक्त वेग से कटी धरा, चोटी दाढ़ी से पटी धरा, रण करने को भी घटी धरा। तो भी रख प्राण हथेली पर, वैरी दल पर चढ़ते ही थे, मरते कटते मिटते भी थे, पर राजपूत बढ़ते ही थे। राणा प्रताप का ताप तचा, अरिदल में हाहाकार मचा, भेड़ों की तरह भगे कहते, अल्लाह हमारी जान बचा। अपनी नंगी तलवारों से वे आग रहे हैं उगल कहाँ, वे कहाँ शेरों की तरह लड़ें, हम दीन सिपाही मुगल कहाँ। भयभीत परस्पर कहते थे, साहस के साथ भगो वीरो, पीछे न फिरो न मुड़ो न कभी, अकबर के हाथ लगो वीरो।
यह कहते मुगल भगे जाते, भालों के तीर लगे जाते, उठते जाते गिरते जाते, बल खाते रक्त पगे जाते। आगे थी अगम बनास नदी, वर्षा से उसकी प्रखर धार, थी बुला रही उनको शत शत, लहरों के कर से बार बार। पहले सरिता को देख डरे, फिर कूद कूद उस पर भगे, कितने बह बह इस पार लगे, कितने बहकर उस पार लगे। मंझधार तैरते थे कितने, कितने जल पी पी ऊब मरे, लहरों के कोड़े खा खा कर, कितने पानी में डूब मरे। राणा दल की ललकार देख, अपनी सेना की हार देख, सातंक चकित रह गया मान, राणा प्रताप के वार देख। व्याकुल होकर वह बोल उठा, लौटो लौटो न भगो भगो, मेवाड़ उड़ा दो तोप लगा, ठहरो ठहरो फिर से जगो। देखो आगे बढ़ता हूं मैं, बैरी दल पर चढ़ता हूं मैं, ले लो करवाल बढ़ो आगे, अब विजय मंत्र पढ़ता हूं मैं। भगती सेना को रोक तुरत, लगवा दी भैरव काय तोप, उस राजपूत कुल घातक ने, हा महाप्रलय सा दिया आरोप। फिर लगी बरसने आग सतत, उन भीम भयंकर तोपों से, जल जल कर राख लगे होने, योद्धा उन मुगल प्रकोपों से। भर रक्त तलैया चली उधर, सेना उर में भर शोक चला, जननी पद शोणित से धो धो, हर राजपूत हर लोक चला। क्षण भर के लिए विजय दे दी अकबर के दारुण दूतों को, माता ने अंचल बिछा दिया सोने के लिए सपूतों को। विकराल गरजती तोपों से, रुई सी क्षण क्षण धुनी गई, उस महायज्ञ में आहुति सी, राणा की सेना हुनी गई। बच गए शेष जो राजपूत, संघर्ष से बदल बदल कर रुख, निरुपाय दीन कातर होकर, वे लगे देखने राणा मुख। राणा दल का यह प्रलय देख, भीषण भाला दमदमा उठा, जल उठा वीर का रोम रोम, लोहित आनंद तमतमा उठा। वह क्रोध वन्य से जल भुनकर, काली कटाक्ष सा ले कृपाण, घायल नाहर सा गरज उठा, क्षण क्षण बिखरते प्रखर बाण। बोला आगे बढ़ चलो शेर, मत क्षण भर भी अब करो देर, क्या देख रहे हो मुख मेरा, तोपों के मुंह दो अभी फेर। बढ़ चलने का संदेश मिला, मर मिटने का उपदेश मिला, दो फेर तोप मुख राणा से, उन सिंहों को आदेश मिला। गिरते जाते बढ़ते जाते, मरते जाते चढ़ते जाते, मिटते जाते कटते जाते, मरते मरते मिटते जाते। बन गए वीर मत वाले थे, आगे वे बढ़ते चले गए, राणा प्रताप की जय करते, तोपों तक चढ़ते चले गए। उन आग बरसती तोपों के मुंह फेर अचानक टूट पड़े, बैरी सेना पर तड़ तड़प, मानो शत शत पत्र छूट पड़े। फिर महासमर छिड़ गया तुरत, लोहू लोहित हथियारों से, फिर होने लगे प्रहार वार, बरछे भाले तलवारों से। शोणित से लथपथ ढालों से, करके कुंतल करवालों से, खरछुरी कटारी फालों से, भूभरी भयानक भालों से, गिर की उन्नत चोटी से पाषाण भील बरसाते, अरे दल के प्राण पखेरु तन पिंजर से उड़ जाते। कोदंड चंड रव करते, बैरी निहारते चोटी, तब तक चोटी वालों ने बिखरा दी बोटी बोटी। अब इस समर में चेतक मारुत बनकर आएगा, राणा भी अपनी यसिका अब जौहर दिखलाएगा। प्रस्तुत हैं इस खंड काव्य के 12वें सर्ग के कुछ अंश। घायल बकरों से बाघ लड़े, भिड़ गए सिंह मृग छोनों से, घोड़े गिर पड़े गिरे हाथी, पैदल बिछ गए बिछौनों से। हाथी से हाथी जूझ पड़े, भिड़ गए सवार सवारों से, घोड़ों पर घोड़े टूट पड़े, तलवार लड़ी तलवारों से। है रुंड गिरे गजमुंड गिरे, कटकट अवनी पर शुंड गिरे, लड़ते लड़ते अरिझुंड गिरे, भूपर है विकल बितुंड गिरे। क्षण महाप्रलय की बिजली सी, तलवार हाथ की तड़प तड़प, है गजरथ पैदल भगा भगा, लेती थी बैरी वीर हड़प। क्षण पेट फट गया घोड़े का, हो गया पतन कर कोड़े का, भूपर सातंक सवार गिरा, क्षण पता न था है जोड़े का। चिंगाड़ भगा भय से हाथी, लेकर अंकुश पिलवान गिरा, झटका लग गया फटी झालर, हौदा गिर गया निशान गिरा। कोई नथमुख बेजान गिरा, करवट कोई उत्तान गिरा, रणबीच अमित भीषणता से, लड़ते लड़ते बलवान गिरा। होती थी भीषण मार काट, अतिशय रण से छाया था भय, था हार जीत का पता नहीं, क्षण इधर विजय क्षण उधर विजय। कोई व्याकुल भर आह रहा, कोई था विकल कराह रहा, लोहू से लथपथ लोथों पर, कोई चिल्ला अल्लाह रहा।
धड़ कहीं पड़ा सिर कहीं पड़ा, कुछ भी उनकी पहचान नहीं। शोणित का ऐसा वेग बढ़ा, मुर्दे बह गए निशान नहीं। मेवाड़ केसरी देख रहा, केवल रण का न तमाशा था। वह दौड़ दौड़ कर करता था रण, वह मान रक्त का प्यासा था। चढ़कर चेतक पर घूम घूम करता सेना रखवाली था। ले महामृत्यु को साथ साथ, मानो प्रत्यक्ष कपाली था। रण चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था। राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा को पाला था। गिरतान कभी चेतक तन पर राणा प्रताप का कोड़ा था। वह दौड़ रहा था अरिमस्तक पर, या आसमान का घोड़ा था। जो तनिक हवा से बाग हिली, लेकर सवार उड़ जाता था। राणा की पुतली फिरी नहीं, तब तक चेतक मुड़ जाता था। कौशल दिखलाया चालों में, उड़ गया भयानक भालों में। निर्भीक गया वह ढालों में, सरपट दौड़ा करवालों में। है यहीं रहा अब यहाँ नहीं, वह वहीं रहा है वहाँ नहीं। थी जगह न कोई जहाँ नहीं, किस अरिमस्तक पर कहाँ नहीं। बढ़ते नत्सा वह लहर गया, वह गया गया फिर ठहर गया। विकराल वज्रमय बादल सा, अरिकी सेना पर घेर गया। भाला गिर गया गिरा निखंग, है टापों से खन गया अंग। वैरी समाज रह गया दंग, घोड़े का ऐसा देख रंग। चढ़चे तक पर तलवार उठा, रखता था भूतल पानी को। राणा प्रताप सिर काट काट करता था सफल जवानी को। कल कल बहती थी रणगंगा, अरिदल को डूब नहाने को। तलवार वीर की नाव बनी, चटपट उस पार लगाने को। वैरी दल को ललकार गिरी, वह नागिन सी फुफकार गिरी। था शोर मौत से बचो बचो, तलवार गिरी तलवार गिरी। पैदल से हैदल गजदल में छिप छिप कर करती वह विकल गई। क्षण कहाँ गई कुछ पता न, फिर देखो चमचम वह निकल गई। क्षण इधर गई क्षण उधर गई, क्षण चढ़ी बाढ़ सी उतर गई। था प्रलय चमकती जिधर गई, क्षण शोर हो गया किधर गई। क्या अजब विशैली नागिन थी, जिसके डसने में लहर नहीं। उतरी तन से मिट गए वीर, फैला शरीर में जहर नहीं। थी छुरी कहीं तलवार कहीं, वह बरछी असिखगधार कहीं। वह आग कहीं अंगार कहीं, बिजली थी कहीं कटार कहीं। लहराती थी सिर काट काट, बल खाती थी भू पाट पाट। बिखराती अवयव बाट बाट, तनती थी लोहू चाट चाट। सेना नायक राणा के भी रण देख देख कर चाह भरे। मेवाड़ सिपाही लड़ते थे, दूने तिगुने उत्साह भरे। क्षण मार दिया कर कोड़े से, रण किया उतर कर घोड़े से। राणा रण कौशल दिखा दिया, चढ़ गया उतर कर घोड़े से। क्षण भीषण हलचल मचा मचा, राणा कर की तलवार बढ़ी। था शोर रक्त पीने को यह, रणचंडी जीभ पसार बढ़ी। वह हाथी दल पर टूट पड़ा, मानो उस पर पवि छूट पड़ा। कट गई वेग से भू ऐसा, शोणित का नाला फूट पड़ा। जो साहस कर बढ़ता उसको, केवल कटाक्ष से टोक दिया। जो वीर बना नभ बीच फेंक, बरछे पर उसको रोक दिया। क्षण उछल गया अरि घोड़े पर, क्षण लड़ा सो गया घोड़े पर। वैरी दल से लड़ते लड़ते, क्षण खड़ा हो गया घोड़े पर। क्षण भर में गिरते रुंडों से, मदमस्त गजों के झुंडों से। घोड़ों से विकल वितुंडों से, पट गई भूमि नरमुंडों से। ऐसा रण राणा करता था, पर उसको था संतोष नहीं। क्षण क्षण आगे बढ़ता था वह, पर कम होता था रोष नहीं। कहता था लड़ता मान कहाँ, मैं कर लूं रक्त स्नान कहाँ। जिस पर तय विजय हमारी है, वह मुगलों का अभिमान कहाँ। भाला कहता था मान कहाँ, घोड़ा कहता था मान कहाँ। राणा की लोहित आंखों से रव निकल रहा था मान कहाँ। लड़ता अकबर सुल्तान कहाँ, वह कुल कलंक है मान कहाँ। राणा कहता था बार बार, मैं करूं शत्रु बलिदान कहाँ। तब तक प्रताप ने देख लिया, लड़ रहा मान था हाथी पर। अकबर का चंचल साभिमान, उड़ता निशान था हाथी पर। वह विजय मंत्र था पढ़ा रहा, अपने दल को था बढ़ा रहा। वह भीषण समर भवानी को, पग पग पर बलि था चढ़ा रहा। फिर रक्त देह का उबल उठा, जल उठा क्रोध की ज्वाला से। घोड़ा से कहा बढ़ो आगे, बढ़ चलो कहा निज भाला से। है नस में बिजली दौड़ी, राणा का घोड़ा लहर उठा। शत शत बिजली की आग लिए, वह प्रलय मेघ से गहर उठा। क्षय अमिट रोग वह राज रोग, ज्वर छन्न पात लकवा था वह। था शोर बचो घोड़ा रण से, कहता है कौन हवा था वह। तनकर भाला भी बोल उठा, राणा मुझको विश्राम न दो। बैरी का मुझसे हृदय गोब, तू मुझे तनिक आराम न दो। खाकर अरिमस्तक जीने दो, बैरी उर्माल सीने दो। मुझको शोणित प्यास लगी, बढ़ने दो शोणित पीने दो।
मुर्दों का ढेर लगा दूं मैं, अरे सिंहासन ठहरा दूं मैं, राणा मुझको आज्ञा दे दें, शोणित सागर लहरा दूं मैं। रंचक राणा ने देर न की, घोड़ा बढ़ आया हाथी पर, वैरी दल का सिर काट काट, राणा चढ़ आया हाथी पर। गिर की चोटी पर चढ़कर किरणें निहारती लाशें, जिनमें कुछ तो थे मुर्दे, कुछ की चलती थी सांसें। वे देख देख कर उनको मुरझाती जाती पल पल, होता था स्वर्णिम नभ पर पक्षी क्रंदन का कलकल। मुख छिपा लिया सूरज ने, जब रोक न सका रुलाई, सावन की अंधी रजनी, वारिद मिस रोती आई। मित्रों, श्याम नारायण पांडे की यह कविता बहुत लंबी है। उसमें से केवल कुछ पद मैंने दर्शकों को इस आशय से सुनाए हैं ताकि दर्शकों को हल्दी घाटी के युद्ध की भयावहता और उसमें राणा प्रताप तथा उनकी सेना द्वारा दिखाए गए पराक्रम का कुछ अनुमान हो सके। अगली कड़ी में देखिए, महाराणा प्रताप के भय से मुगल सेना अरावली के पहाड़ों में चूहों की तरह फंस गई। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।